तो दोस्तों आदि पुरुष मूवी का ट्रेलर हो चुका है रिलीज और इसमें पब्लिक के साथ साथ यूट्यूबर्स भी कर रहे हैं इस मूवी को बाइकआउट ताकि बहती गंगा में हाथ धो सके और ज्यादा से ज्यादा व्यूज लपेट सके। और इसमें हमारे थगेश भाई बोल रहे हैं कि 500 करोड़ का कार्टून बना डाला। अरे यार थगेश भाई, तुमने तो मूवी कार्टून बताकर 500 करोड़ की, वो तो मूवी का बजट ज्यादा था इसलिए बीएफएक्स ज्यादा मार दिए। भाई ऐसा दिखता था रावण, ये क्या बवासीर बना दिया है। मार लिया हनी सिंह जैसा रावण लेका। और थगेश भाई तुम उसे बाकी मैंने ये सुना था राम जी की जो सेना थी वो वानर सेना थी, लेकिन इस फिल्म के डायरेक्टर ने तो वानर सेना को बेचारी गोरिल्ला सेना में बदल दिया। वो भी भाई वो गोरिल्ला नहीं, वो बंदर ही है, लेकिन आजकल के बंदरों को पोलिया हो गया है।